पूजा करने के बाद मैं पहुंच गई थी किचन में और अपने लिए बनाई एक कड़क सी चाय अदरक वाली। तो हमारी चाय तैयार है। अब मैं पहुंच रही हूँ टेरेस गार्डन में। यहाँ पीऊँगी मैं एक सुकून की चाय। सुबह की पहली चाय बिल्कुल सुकून से मिल जाए तो दिन बहुत ही अच्छा जाता है। और उसके बाद जो पौधों की नीड है उसको पूरा किया और फिर हम लेने गए सब्जी। तो मैं सब्जी लेके आ चुकी हूँ। पूरे हफ्ते की एक बार मैं भर के सब्जी ले आई हूँ क्योंकि बार बार ना जाना पड़े। और फिर मैंने बनाई एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी जो कि मैंगो की रेसिपी, आप जरूर देखिएगा। और शाम को हम गए थे मार्केट जहाँ की मुझे अपने कुर्तीज़ के संग में पैंट मैच करनी थी, लेकिन मेरा मोए मोए हो गया। हम वापस आए, कुछ ग्रॉसरी खरीदी और उसके बाद ये देखिए हमारी जो मैंगो की रेसिपी थी ना वो ठंडी होके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो ये कोई आइसक्रीम वगैरह नहीं है, आप इसकी रेसिपी देखिएगा मेरे ही चैनल पे। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।